अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको मोटरसाइकिल के चैन करारी के सेट के बारे में बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तो दोस्तों, हमारे मोटरसाइकिल का जो चैन है वो टक टक की आवाज़ क्यों करता है? जी हाँ दोस्तों, जिससे काफ़ी बेजारी होती है। सबसे पहले आप मैग्नेट कवर को खोलें। तो यहाँ पहला गियर लगाने के बाद इस गाड़ी के ये जो दो बोल्ट हैं ये हम खोलेंगे। इन बोल्ट को खोलने के बाद हम इसको चेक करेंगे कि इसमें क्या फ़ॉल्ट है जिसकी वजह से टक टक की भी आवाज़ आती है। और इसके अलावा भी एक और फॉल्ट होता है जिसकी वजह से टक टक की आवाज़ आती है, उसके बारे में भी हम आपको डिटेल के साथ बताएंगे। तो लॉक उतारने के बाद अब हमने गरारी को बाहर निकाल लिया है। यहाँ देख रहे हैं आपके इस गरारी के कुछ जो नक्के हैं वो भी टूटे हुए हैं और काफ़ी सारी जो है ना यहाँ से ये देखें काफ़ी जरियाँ पड़ी हुई हैं। इन जरियों की वजह से भी ये जो आवाज़ है टक टक की वो आती है। तो यहाँ पर आपने इस गरारी को रिप्लेस करना है, ठीक है। नई गरारी डालनी है। नई गरारी डालकर पहले चेक करना है, अगर आवाज़ ख़त्म हो गई है तो ठीक है, अगर नहीं हुई तो उसके अलावा जो दूसरा फॉल्ट है उसके बारे में भी हम थोड़ी देर में आपको बताएंगे। इस लॉक को आपने जब शाफ्ट से अंदर कर लेना है, उसके बाद थोड़ा सा घुमाकर जो बोल्ट है वाले सुराख हैं या मोड़ लगने हैं उनके बराबर करके आपने इसको टाइट कर देना है। तो जब गरारी फिट हो जाए तो उसके बाद आप स्टार्ट करके इसे चला कर चेक करें। अगर आवाज़ ख़त्म हो गई है तो ठीक है, अगर नहीं हुई तो अभी हम दूसरा फॉल्ट आपको दिखाएंगे। आपने चैन का जो लॉक है उसे खोल कर चेक करना है, वो भी अभी हम आपको दिखाते हैं। अक्सर लॉक जब ख़राब होता है तो लॉक जो है वो चैन से बाहर निकालना भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ये आप देख सकते हैं, ये देखें, ये चैन लॉक भी ख़राब हो चुका है। यहाँ जहाँ पर मेरा ये अंगूठा है यहाँ पर आप देख सकते हैं झरी पड़ चुकी है। ये लॉक भी ख़राब है, इसकी वजह से भी टक टक की आवाज़ आती है। तो दोस्तों, आपने चैन का लॉक जो है वो भी बदल देना है। तो अभी हम नया लॉक जो है वो डालने वाले हैं। तो यहाँ चैन का लॉक हमने रिप्लेस कर दिया। उसके बाद आपने चैन को ऑयल लगाना है। ऑयल लगाने के बाद अभी हम आपको स्टार्ट करके आवाज़ इसकी सुनाते हैं। आपने अगर आप चलाकर चेक कर सकते हैं तो आप चलाकर चेक कर लें, अगर नहीं तो आप डबल स्टैंड पर लगे रहने दें और स्टार्ट करके चारों गियर लगाकर आप इसे, तो जब आप चारों गियर लगा लें तो आपने ब्रेक का भी थोड़ा सा आसरा रखना है, ब्रेक को भी दबा कर रखना है, ठीक है। तो दोस्तों, अब आप सुन रहे हैं कि इसकी आवाज़ ख़त्म हो चुकी है, ठीक है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।